जय श्री जगन्नाथ। जय श्री महाकाल। झड़ आसवा पूर्वर आकाश जेपरी शांत हो रहे सेपरी जीवन में बड़ परिवर्तन आसवा पूर्वर एक नीरवता थाए। से नीरवता को दुर्बलता भावतु ना, सेटा हेउची तुमर शक्ति संग्रह करिबार समय। वर्षा पूर्वर जेपरी माटी तैयारी हुए सेपरी सफलता पूर्वर संघर्ष आसे। आजिर अंधार कालीर आलोक को अधिक उज्जवल करे। तेणु जेते झड़ आसु जेते वर्षा पड़ू दृढ़ हो रुह, कारण प्रत्येक वर्षा पर आसे एक नूतन सकाळ, एक नूतन आरंभ, एक नूतन आशा। धन्यवाद।